फिर से एक नई वीडियो आप सभी का स्वागत है। अभी मेरे पास देख सकते हैं टीवीएस का इंट्रो स्कूटी मेरे पास आया हुआ है। ये दोस्तों एक बेस 6 का स्कूटी आप इधर से पता लगा सकते हैं। थोड़ा बॉडी पूरा है और इधर का हम लोग का इंजेक्टर वगैरह पूरा दिया हुआ है। इससे पता ही चलता है कि हम लोग का एक BS6 का स्कूटी है। इधर इग्निशन गाइस हम लोग करेंगे 1 तो देख सकते हैं हम लोग का पूरा डिजिटल मीटर है। सारे चेक इंजन लाइट भी यहाँ पर हम लोग का शो कर रहा है, देख सकते हैं। तो BS6 का तो स्कूटी है, इसमें जो मतलब प्रोग्राम आया है ना, हम लोग का इंजन से कुछ साउंड कर रहा है। सबसे पहले साउंड सुनाता हूँ, फिर बताऊँगा उसको ठीक किस तरह करना, आप लोग सबसे बताते। चलो हम लोग स्कूटी करते स्टार्ट और इसका फिर साउंड सुनाते। मैं इसका आप लोग साउंड सुन सकते हैं। जैसे मैं इसको एक्सेलरेटर दूँगा, खट खट यही साउंड, इस तरह ऐसा लग रहा है कि अंदर के अंदर नट बोल्ट खुल चुका है या इस तरह साउंड कर रहा है। तो आप साउंड इसका साउंड जगह आता है पूरा कंप्लीट है। मैग्नेट तरफ से इसका साउंड आता है, तो सुन सकते हैं। आप लोग साउंड सुन सकते किस तरह साउंड कर रहा है। तो चलिए इसको करते हुए आप लोगों ने साउंड सुना किस तरह कट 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 पूरा साउंड आ रहा है। तो इसमें क्या क्रैंक साउंड कर रहा है, या इसका 1 पे क्लच खुल चुका है, नट पूरा कर रहा है। चलिए हम लोग फटाफट इसका पूरा जो हम लोग का मैकेनिज्म होता है क्लच का वो सारा खोलेंगे, इंजन पूरा डिसअसेंबल करेंगे और देखेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आया है। TVS का एक कंप्लेन आता है कि 1 वे का नट खोलने का कंप्लेन आता है TVS में खास करके। तो BS6 से भी ऊपर प्रॉब्लम हो सकता है कि TVS को 1 वे का अगर एलेंकी बोर्ड खुल जाएगा तो भी साउंड करेगा। तो सबसे पहले इसका पूरा टू जेड इंजन नीचे उतारेंगे, इसका हम लोग पूरा 1 वे साइड खोल के देखेंगे इसके अंदर क्या प्रॉब्लम आया है। तो चलो फटाफट इंजन उतारते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। को ओपन कर लिया। मतलब इसमें क्या हो रहा है आप लोग को दिखा दूं। इसके बाद हम लोग का 1 वे यहाँ पर लगा हुआ है। इस हम लोग का नट है लूज हो चुका, आप लोग देख सकते हैं ना। मतलब 10,000 किलोमीटर चलने के बाद इतना मतलब बुरा हालत हुआ इसका ना। 10,000 सिर्फ बाइक हम लोग स्कूटी ना 10,000 किलोमीटर चला है। 10,000 किलोमीटर का हम लोग का नट है पूरा लूज हो गया। लूज होने के कारण से खट खट का साउंड कर रहा था। तो उसको हम लोग पूरा खोल के देखेंगे हम लोग का 1 वे का क्या हालत है। फिर हम लोग फिर 1 वे हाथ नहीं डालेंगे, इसको टाइट कर फिर सेटिंग करेंगे, हम लोग का जो साउंड था वो खत्म हो जाएगा। तो TVS वालों को ये सब चीज़ के ऊपर थोड़ा ध्यान देना चाहिए कि इतना मतलब कम किलोमीटर चलने के बाद अगर इंजन खोलना पड़ जाए तो कस्टमर मतलब क्या सोचेगा TVS वालों के लिए। तो आप लोग का क्या राय है, तो कमेंट में बताइएगा। इतना 10,000 किलोमीटर चलने के बाद अगर इतना बोल्ट खोल के अगर फेंक जाए इंजन का तो क्या है मतलब कंपनी है। तो चलिए इसको फटाफट हम लोग निकालते हैं बाहर, जिसको हम लोग उठाएंगे पूरा और फिर हम लोग पूरा खोल के हम लोग 1 वे चेक करेंगे हम लोग का 1 वे कैसा है। इसका 27 नंबर का यहाँ पर नट रहेगा, इसको हम लोग खोल देंगे। हम लोग का 1 वे गाइस पूरा बाहर निकल जाएगा। 27 नंबर का है 27। तो चलिए हम लोग इसको निकाल लिए बाहर। अब इसका हम लोग 1 वे निकालेंगे और देखते हैं हम लोग को 1 वे हालत क्या है। तो कैमरा पकड़ो, चालू करे है। हम लोग गाइस 1 वे सही है, 1 वे कुछ प्रॉब्लम नहीं। सिर्फ इसका नट लूज होने के कारण से हम लोग इतना साउंड आ रहा था। इसका पूरा अभी 1 वे वगैरह खोल के बाहर निकाला और उसमें साफ भी कर लिया पेट्रोल से। अभी इसको करेंगे फिटिंग। इसमें गाइस जो प्रॉब्लम था आप लोग को दिखाया कि जो गाइस हम लोग का नट होता है लूज हो चुका था। इसी रीजन से हम लोग का इंजन का साउंड जो खराब हो चुका था। मतलब ये बाइक ने स्कूटी गाइस 10,000 किलोमीटर चला है, ओनली 10,000 किलोमीटर चला है और इसका ये हालत हो चुका था। तो इतना मतलब कम किलोमीटर चलने ये सब हालत होता है ना, तो कस्टमर भी मतलब ना थोड़ा दुखी हो जाता है।
तो इसमें तो अच्छा खासा भी खर्च लगेगा, मतलब खर्च तो होगा नहीं। इस बार स्कूटी का सर्विस सेंटर गया, सर्विस में 5000 का खर्च बताया था, 5000 का खर्चा बताया सर्विस सेंटर पे। फिर हम लोग के पास हम लोग इसको खोल के देखा तो क्या प्रॉब्लम निकला। तो अभी चलिए इसको हम फिटिंग करते हैं 1 वे को, और आप लोग को भी बताते हैं किस तरह से फिटिंग करना होता है। इसको फिटिंग करना सिंपल है, उसको कुछ टफ करना नहीं है। चलिए हम लोग का पूरा 1 वे है। चलिए मैं ट्रैपॉड में रखा हुआ है इधर, उसको ट्रैपॉड में लगाते हैं और फिर आप लोग इसका फिटिंग दिखाते हैं। तो चलिए इसको फिटिंग करते हैं। तो नीचे का कुछ असर नहीं आएगा, सिंपल इसको 1 वे को डालना हम लोग को इस प्रकार से, यहाँ पर 1 वे को डाल देना। एक साथ हम लोग का 1 वे गाइस लग चुका है। तो अभी हम लोग का यहाँ पर लग जाएगा वॉशर और नट। सबसे पहले हमको डालना है इस तरह, वॉशर को डाल देना है यहाँ पर, वॉशर लग चुका है। अब इसका तो नट को, ये नट गाइस इसमें लूज हो गया था इसलिए पूर्व में आया था। चलिए इस नट को हम लोग लगा देते हैं। नट हम लोग का लग चुका है। अब नट लगने के बाद हम लोग का सेल्फ का जो मैकेनिज्म है उसको हम लोग सेट कर देंगे। तो जिस प्रकार से हम लोग का सेल्फ का पिन लग जाएगा यहाँ पर पिन, तो हम लोग लॉक कर देंगे लगा के। इसका पिन यहाँ पर डालेंगे पिन को, और फिर इसको हम लोग लगा देंगे। देख सकते हैं हम लोग का लगे फाइनली कंप्लीट हो चुका है। अब इसको करना टाइट। 27 का उसको रिंग लग जाएगा, इसको हम लोग टाइट करेंगे 27 का रिंग का मदद से। चलिए इसको टाइट करता हूँ फिर आप लोग को दिखाता हूँ। हम लोग इस नट को टाइट करने के लिए ना हम लोग खोला क्लच साइड का है कि इसका जो मतलब इधर से पकड़ने को जुगाड़ हमको नहीं मिला, कि इधर से टाइट होता नहीं। अगर इस साइड से खोलता हम लोग 1 वे पर कुछ फंसा कर टाइट कर सकते, लेकिन यहाँ पर इस तरह घूम रहा तो कुछ उपाय नहीं है टाइट करने का। तो हम लोग इसके लिए क्लच का खोले, कम इसका बिल का भी काम करना, इसका बैरिंग भी यहाँ का टूटा हुआ देख सकते पूरा हिल रहा। तो इसको टाइट किस तरह करना चल दिखाते। इधर एक 22 का बॉक्स फंसा दीजिएगा सर, रेंज देख सकते हैं उसको फंसा दिया है। अब इधर से इसको करेंगे हम लोग टाइट, तो हम लोग इजीली टाइट हो जाएगा। अच्छा से जैसे हम लोग कर देंगे टाइट इसको, ताकि लूज हुआ था उसको, इसलिए अभी उसको कर देंगे पूरा फैल टाइट। उधर देख सकते पकड़ा हुआ है, इधर से हम लोग करेंगे इसको टाइट। पूरा कस के कर दिया इसको टाइट हम लोग। अब इसको चले पैकिंग ला के फिटिंग करते हैं इसको। तो टाइट हो चुका है। अभी इसको क्या करना है, सिर्फ पैकिंग लगा गाइस हमको उसको फिटिंग कर देना। हम लोग का इधर भी पूरा पिनर लग चुका है, आप लोग देख सकते हैं पूरा पिनर लग चुका है। अब इसको मेरे पास ओरिजिनल पैकिंग टीपीएस का इसको देखा हल्का बॉन्ड देके इसको बॉन्ड कर रहा हूँ, बॉन्ड यूज़ कर रहा हूँ। देख सकते हैं मेरे पास एक बॉन्ड है मेड इन जापान, बॉन्ड का देख सकते हैं मेड इन जापान का बॉन्ड है। चलिए इसको हम लगाते हैं। स्टडी पिन भी इसमें मेरा एक है, स्टडी पिन इधर में एक है, इधर में एक है। चलिए इसको फटाफट थोड़ा हल्का तरह बॉन्ड देके इसको फिटिंग करके आप लोग को फिर दिखाते हैं। फाइनली हम लोग का जो इंट्रो का स्कूटी था गाइस, मैंने इंजन फट करके कंप्लीट कर दिया है, और क्लच साइड मेरा भी ओपन है। अब देख सकते हैं मेरा इधर का जो भी कनेक्शन हो रहा है सब मैंने कंप्लीट मैंने कर दिया है। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। इसका साउंड सुनाते हैं कि इसका साउंड मतलब चिकुआ का पहले से ही साउंड है। तो मैंने इसको इग्निशन किया 1, और आप लोगों को दिखा दूँगा हम लोग का कितना का है कि 9942 किलोमीटर गाड़ी बाई स्कूटी गाइस हम लोग को चला हुआ था। तो 9910 किलोमीटर में ना इतना हालत हो गया था, बुरा हालत। चलिए इसको करते हैं स्टार्ट। हम लोग का इसको सिंगल सेट में हुआ स्टार्ट, और देख सकते हैं इसके साउंड सुन सकते हैं। पहले का साउंड सुनिए और अभी का साउंड सुनिए, अभी कुछ भी साउंड है आप लोग साउंड सुन सकते हैं। और अगर आप लोग का पहले का भी साउंड सुनाता हूँ फिर अभी का साउंड सुनिए, पहले का साउंड कितना डिफरेंस है। इसको मैं इसको एक्सेल दूँगा, खट है साउंड इस तरह ऐसा लग रहा है कि मेरे अंदर नट बोल्ट खुल चुका है या इस तरह साउंड कर रहा है। पहले का साउंड सुना और अभी का साउंड सुनिए किस तरह, मतलब अभी इंजन शांत हो चुका है। अभी ऐसा न्यू बाइक जैसा साउंड स्कूटी जैसे साउंड इसमें कर रहा है, तो पहले भी मतलब खट खट का साउंड कर पूरा खत्म हो चुका है। इसमें जो गाइस कंप्लेंट आया था ना, तो इसमें जो कंपनी एक सिर्फ नट लूज होने के कारण से इसमें इतना मतलब आवाज़ आ रहा था। तो न्यू बाइक में अभी 10,000 किलोमीटर गाड़ी चला और इतना नट लूज हो गया, देख सकते हैं। तो हम लोग का चेक लाइट भी हट चुका है, जो हम लोग का चेक लाइट आ रहा था हट चुका का मैं सब करके ऑफ करके रखा था, ऑन करके रखेगा तो हम लोग का चेक लाइट गाइस नहीं हटेगा। और इंजन का साउंड आता पूरा मस्त हो चुका है। तो आप लोगों का क्या देखा कि इस वीडियो में आप लोग बताया कि इंजन का साउंड क्वालिटी अगर खराब हो इंट्रो का, तो आप एक बार जरूर से इसका 1 वे खोल के देखें। काफ़ी सारे बाइक में इस तरह प्रॉब्लम आता है, उस पर इंट्रो बहुत सारा बाइक में कंप्लेंट। तो गाइस तो आप लोगों ने देख लिया कि इस बाइक को गाइस मैंने रनिंग करा देख लिया, जो इंजन का साउंड था अभी मैंने खत्म कर दिया है। और टीवीएस वालों को इस सब चीज़ को थोड़ा सा अपडेट करना चाहिए। तो पहले का बाइक टीवीएस का उसमें 1 वे का नट खोलने का प्रॉब्लम आता था, हम लोग का क्लच का नट होता था 1 वे के नट तो खुल जाता। अभी जो जितना भी इंट्रो की स्कूटी आया है सब में प्रॉब्लम आया,
लगातार मतलब इस टीवी इंट्रो में गाइस काफ़ी सारा मैंने स्कूटी का काम किया कि नट खोलने का 8-10 स्कूटी गैस मैंने कर चुका है कि सिर्फ नट खोलने का वजह से इंजन खोलना पड़ा है। इस सब चीज़ को थोड़ा सा टीवीएस को गौर करना चाहिए कि सब को थोड़ा सुधार लाना चाहिए। जो पहले का टीवीएस एक आता था विक्टर स्टार सिटी प्लस, उसमें क्या आता था कि मतलब 1 वे का एलिंग की नट था वो खोलने का प्रॉब्लम आता था। अभी भी एक समस्या आ रहा है कि हम लोग का 1 वे का नट खोलता था। इस सब चीज़ को चेंज करना चाहिए टीवीएस वालों के लिए। तो आप लोग का क्या राय है इसमें, कौन बताइएगा। इस सब चीज़ को चेंज करना चाहिए कि अपडेट लाना चाहिए कि नहीं, आप लोग मुझे प्लीज़ कौन बताइएगा। और वीडियो कैसा लगा कौन बताइए। प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें इन्फॉर्मेशन जानकारी पाने के लिए। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर कुछ अच्छा जानकारी। तब तक थैंक्स फॉर वॉचिंग। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इन्फॉर्मेशन वीडियो डरी मिले।